नमस्ते, मैं हूँ गिरीश सिद्धराम शिंदे और आज के इस टॉपिक में हम एयर कंडीशनिंग या रेफ्रिजरेशन सिस्टम पे मॉइस्चर का क्या असर होता है उसे स्टडी करेंगे। कोई भी रेफ्रिजरेशन या एयर कंडीशनिंग सिस्टम सिर्फ रेफ्रिजरेंट और ऑयल के लिए डिजाइन की जाती है। इसका मतलब हमारे रेफ्रिजरेशन या एयर कंडीशनिंग सिस्टम में सिर्फ और सिर्फ रेफ्रिजरेंट और ऑयल होना चाहिए। इसके अलावा सिस्टम में अगर मॉइस्चर, नॉन कंडेंसेबल गैसेस या एयर होती है तो ये जो है एयर या नॉन कंडेंसेबल गैसेस या मॉइस्चर सिस्टम को खराब कर सकती है। आज के इस टॉपिक में हम रेफ्रिजरेशन या एयर कंडीशनिंग सिस्टम पे मॉइस्चर का असर क्या होता है इसे स्टडी करने जा रहे हैं। रेफ्रिजरेशन या एयर कंडीशनिंग सिस्टम में मॉइस्चर के होने से चार मेजर प्रॉब्लम सिस्टम में आ सकती है। सबसे पहला जो रोटेटिंग पार्ट है जैसे कि क्रैंकशाफ्ट और जो स्लाइडिंग पार्ट है जैसे कि पिस्टन, ये जो है जैम हो सकते हैं या फिर लॉक हो सकते हैं। सेकंड प्रॉब्लम होता है कि जो कंप्रेसर मोटर है वो ओवरहीट हो सकती है। तीसरा प्रॉब्लम है कि कंप्रेसर मोटर जो है वो जल सकती है। और चौथा प्रॉब्लम है कि रेफ्रिजरेशन सिस्टम जो है या एयर कंडीशनिंग सिस्टम जो है वो कम कूलिंग दे सकती है। सबसे पहले हम देखेंगे कि मॉइस्चर के प्रेजेंस से या सिस्टम में मॉइस्चर के होने से जो रोटेटिंग पार्ट है जैसे कि क्रैंकशाफ्ट या फिर जो स्लाइडिंग पार्ट है पिस्टन, ये जैम कैसे होते हैं या फिर लॉक कैसे होते हैं। अभी आप स्क्रीन पे जो देख रहे हो कंप्रेसर का स्केच बनाया मैंने। तो ऊपर के साइड में जो है स्टेटर है या फिर वाइंडिंग पार्ट आता है। नीचे ये जो दिखाई दे रहा है एक क्रैंकशाफ्ट है उसका, ये बेरिंग है। ऊपर एक बेरिंग होती है, नीचे एक बेरिंग होती है। एक काउंटर वेट्स है और एक कनेक्टिंग रॉड है, ये पिस्टन है, ये सिलेंडर बोर है। तो कंप्रेसर में क्या होता है, जो मूविंग पार्ट्स है उनका आपस में घर्षण ना हो इसके लिए लुब्रिकेशन ऑयल यूज किया जाता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे जैसे दिख रहे हैं ये जो मैंने डॉट्स बनाए ये समझो लुब्रिकेंट ऑयल है। अभी लुब्रिकेशन ऑयल करता क्या है, लुब्रिकेशन ऑयल जो मूविंग पार्ट्स है जैसे कि यहाँ पे एक क्रैंकशाफ्ट है और एक बेरिंग्स है, तो इनके बीच में एक लेयर क्रिएट करता है। यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ, तो एक लेयर क्रिएट करते हैं। अब इस लेयर से क्या होता है, जैसे नीचे के बेरिंग में लेयर हो गया, ऊपर के भी बेरिंग में वो लेयर क्रिएट करेगा। और यहाँ पे जो पिस्टन है और जो सिलेंडर बोर है इसके बीच में भी लेयर क्रिएट करेगा। तो ऑयल के लेयर से क्या होता है, जो क्रैंकशाफ्ट है यहाँ पे और जो बेरिंग्स है इनका डायरेक्ट कॉन्टैक्ट नहीं होता। तो इनके बीच में ऑयल जो है यहाँ पे हमेशा उसकी एक फिल्म होती है, जिसकी वजह से इनका जो फंक्शन वो ज़्यादा स्मूथ होता है। तो ऑयल का पर्पज ही ये है कि ऑयल जो भी मूविंग पार्ट्स है जैसे कि यहाँ पे जो स्लाइडिंग पार्ट हो गया पिस्टन सिलेंडर बोर, और जो मूविंग पार्ट्स है बियरिंग्स और शाफ्ट, इनके बीच में एक लेयर बनाना। अगर सिस्टम में थोड़ा सा भी मॉइस्चर एंटर करता है और अगर हमारे सिस्टम में हेलोजनेटेड रेफ्रिजरेंट मतलब ऐसे रेफ्रिजरेंट जिसमें क्लोरीन या फ्लोरीन है, तो वो जो मॉइस्चर है वो क्लोरीन या फ्लोरीन के साथ में मिलके एसिड बनाता है। तो हाइड्रोक्लोरिक या हाइड्रोफ्लोरिक एसिड बनाता है। और ये जो एसिड्स है, ये एसिड्स लुब्रिकेशन ऑयल जो है उसमें उसके ऊपर रिएक्शन देते हैं, उसके ऊपर अटैक करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, ये लुब्रिकेशन ऑयल जो है, लुब्रिकेंट ऑयल, ये अपनी प्रॉपर्टी खो देता है। तो अब ये जो ऑयल है पहले यहाँ पे फिल्म बनाने का काम करता था दो पार्ट के बीच में, अब ऐसा नहीं होता। अब ये ऑयल जो है उसकी विस्कोसिटी कम हो जाती है और ऑयल जो है ये जो गैप्स होती है इस गैप में फिल्म नहीं बनाता, तो वहां से निकल के नीचे आ जाता है। अब जब दो पार्ट के बीच में, बेरिंग्स और क्रैंकशाफ्ट के बीच में या सिलेंडर बोर और पिस्टन के बीच में जब ऑयल नहीं होता, फिर इनका घर्षण या फिर फ्रिक्शन चालू हो जाता है और फ्रिक्शन की वजह से ये जो है ये खराब हो जाते हैं। और फिर जाके ये जो पिस्टन है या फिर क्रैंकशाफ्ट है ये जाम हो जाते हैं या फिर ये सीज हो जाते हैं या फिर ये लॉक हो जाते हैं और कंप्रेसर काम करना कम कर देता है या फिर बंद कर देता है। इसके आगे जाके क्या होता है, ये जो ऑयल है इसमें एसिड आ गया, तो एसिड अभी चुप नहीं बैठेगा। एसिड जो मेटालिक पार्ट्स है इसके ऊपर रिएक्शन करना चालू कर देगा, एक्शन करना चालू कर देगा और फिर उसके एक्शन की वजह से ये जो बेरिंग्स है इस बेरिंग में छोटे छोटे गड्ढे हो जाते हैं। ओके, यहाँ पे या फिर ये जो पिस्टन्स वगैरह है इसको पिटिंग एक्शन कहते हैं। एसिड जो है खा जाता है, मेटल को सड़ा देता है और जिसके वजह से ये जो इसका जो स्मूथ सरफेस है वो अभी स्मूथ नहीं रहता। अब यहाँ पे सरफेस जब स्मूथ नहीं होगा, उबड़ खाबड़ होगा या फिर थोड़ा सा इसमें इरेगुलरिटीज आ जाएगी। अब इनका जो ऑपरेशन पहले कैसे होता था, स्मूथ होता था, अब ऑयल भी यहाँ पे नहीं है और बेरिंग्स के ऊपर पिटिंग एक्शन मतलब छोटे छोटे गड्ढे हो गए हैं, तो अभी बिल्कुल भी स्मूथ नहीं काम करेगा और जिसके वजह से ये जो शाफ्ट है या फिर जो पिस्टन है ये क्या हो जाएगा, वहाँ पे सीज हो जाएगा या फिर जाम हो जाएगा या फिर लॉक हो जाएगा। अभी हमने देखा कि मॉइस्चर के कारण कंप्रेसर ब्लॉक कैसे होता है। अभी हम देखेंगे कि जो मॉइस्चर है उससे लेस कूलिंग कैसे होती है। तो अगर सिस्टम में एक बूंद के 10वें हिस्सा इतना भी अगर मॉइस्चर होता है, एक बूंद तो सबको पता है, उसका 10वां हिस्सा कितना कम होगा वो भी आपको पता होगा। उतना मॉइस्चर अगर सिस्टम के अंदर जाता है तो सिस्टम को ब्लॉक करने के लिए काफ़ी है।
मोस्टली जो रेफ्रिजरेशन सिस्टम होती है जिनका जो ऑपरेटिंग टेम्परेचर है वो 0 डिग्री सेल्सियस के नीचे होता है, तो ऐसे सिस्टम में क्या होता है, जो भी मॉइस्चर होगा वो मॉइस्चर कंडेंसर में तो कुछ नहीं होगा, कंडेंसर में टेम्परेचर हाई होता है, अगर ज़्यादा क्वांटिटी में मॉइस्चर है तो ड्रायर में पकड़ा नहीं जाएगा, वो आगे निकल के जाएगा। जैसे ये मॉइस्चर जो है कैपिलरी ट्यूब के आउटलेट में आता है, मतलब इस स्पॉट पे आता है, तो यहाँ पे टेम्परेचर समझो -18 डिग्री सेल्सियस है। अब क्या हो जाएगा, जो मॉइस्चर है या जो पानी है उसका जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है दैट इज 0 डिग्री सेल्सियस, वो 0 डिग्री सेल्सियस है। तो जैसे ही वो मॉइस्चर कैपिलरी ट्यूब के आउटलेट में आएगा तो यहाँ पे वो फ्रीज हो जाएगा, मतलब वो एकदम सॉलिड हो जाएगा, बर्फ हो जाएगा, और यहाँ पे बर्फ होने के बाद में वो यहाँ पे जमा हो जाएगा। अब क्या होगा, जो रेफ्रिजरेंट आ रहा है पीछे से वो यहाँ पे ब्लॉक हो जाएगा और रेफ्रिजरेशन साइकिल यहाँ पे स्टॉप हो जाएगी। तो जो भी रेफ्रिजरेशन सिस्टम्स होती है उसमें क्या होता है, अगर मॉइस्चर आ जाए तो कुछ देर के लिए तो सिस्टम ठीक से काम करेगी, लेकिन जैसे टेम्परेचर लो हो जाता है और मॉइस्चर यहाँ पे जमा हो जाता है और फ्रीज हो जाता है तो सिस्टम बंद हो जाती है। बंद होने के बाद में फिर धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ने लगता है, और टेम्परेचर बढ़ने के बाद में जब टेम्परेचर जो है यहाँ का एवापोरेटर का वो बढ़ जाता है, जैसे कि यहाँ पे टेम्परेचर समझो +5 डिग्री सेल्सियस हो गया, अब ये क्या होगा, आइस जो है फ्रॉस्ट है वो मेल्ट हो जाएगा, और मेल्ट होने के बाद में फिर से रेफ्रिजरेशन सिस्टम चालू हो जाएगी। लेकिन इस दौरान क्या होता है, रेफ्रिजरेशन सिस्टम बंद होने के कारण अंदर जो भी चीज़ें रखी है खाने की, समझो कोल्ड स्टोरेज प्लांट है और उसमें खाने की चीज़ें है तो खराब हो सकती है, और इस तरीके से लेस कूलिंग जो है प्रॉब्लम इसमें आ सकता है। जो लेस कूलिंग या जो पुअर कूलिंग कहते हैं उसका और भी एक कारण है। जैसे मैंने अभी बताया कि ये जो हैलोजेनेटेड रेफ्रिजरेंट होता है जिसमें अगर मॉइस्चर आ जाए तो हाइड्रोक्लोरिक या हाइड्रोफ्लोरिक एसिड्स बनते हैं, और ये जो एसिड्स होते हैं ये हाई टेम्परेचर में ज़्यादा रिएक्टिव हो जाते हैं, मतलब उनका काम करने का स्पीड अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो वो ज़्यादा हो जाता है। अगर आप रेफ्रिजरेशन साइकिल को या सिस्टम को ध्यान से स्टडी करते हो तो आपको पता चलेगा कि सबसे हाईएस्ट टेम्परेचर का पॉइंट अगर जो होता है वो होता है डिस्चार्ज वाल्व, और वहाँ पे कुछ ना कुछ थोड़ा ना थोड़ा लुब्रिकेशन ऑयल होता ही है। अब ये जो ऑयल है उस ऑयल में ऑलरेडी ये जो एसिड है घुल चुका है, और ऐसा एसिड जब इस वॉल के ऊपर आके बैठेगा तो इस वॉल को सड़ा देगा। ये डिस्चार्ज वॉल है, ये जो रीड बोलते हैं इसको, ये रीड सड़ जाएगी। क्यों डिस्चार्ज रीड ही सड़ेगी, क्योंकि यहाँ का टेम्परेचर बहुत हाई होता है, सबसे हाईएस्ट टेम्परेचर जो होगा यहाँ पे होगा, तो इसके सड़ने के जल्दी सड़ने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। जब ये डिस्चार्ज रीड सड़ जाएगी या इसके ऊपर गड्ढे हो जाएंगे, अब ये डिस्चार्ज रीड नीचे जब बैठनी चाहिए, जैसे कि पिस्टन नीचे चला जाता है ना, टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर में चला जाता है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये जो प्रेशर होगा यहाँ का सिलेंडर बॉल का कम हो जाएगा, तो ये जो वॉल है ये क्या होना चाहिए, नीचे यहाँ पे बैठना चाहिए। लेकिन अब ये जो वॉल है ये वॉल सड़ चुका है, तो ये ठीक से वॉल प्लेट के ऊपर बैठेगा नहीं। अगर ये ठीक से वॉल प्लेट के ऊपर नहीं बैठेगा तो ये जो डिस्चार्ज हुआ रेफ्रिजरेंट है इस गैप में से वापस सक्शन साइड में जा सकता है, मतलब कंप्रेसर जो है अपनी पंपिंग ठीक से नहीं करेगा क्योंकि डिस्चार्ज वॉल जो है खराब हो गया। कई बार इस तरीके से डैमेज हो जाता है डिस्चार्ज वॉल की, टूट ही जाता है, टूटने के बाद में तो गैस कोई डिस्चार्ज होगी नहीं, अगर हम लोग ने पिस्टन ऊपर जाने के बाद गैस डिस्चार्ज होगी तो वापस वो सक्शन साइड में चला जाएगा, और ये जो फॉल्ट है इसको हम कहेंगे पुअर पंपिंग या लीक बैक कहते हैं इसको। और ऐसा होने से कंप्रेसर डैमेज होने की वजह से आपका जो एयर कंडीशनिंग सिस्टम है या रेफ्रिजरेशन सिस्टम है वो पुअर कूलिंग देगी या फिर लेस कूलिंग देगी, और डिस्चार्ज वाल्व के टूटने के बाद तो जो रेफ्रिजरेशन या एयर कंडीशनिंग मशीन है वो कूलिंग ही नहीं देगी। अब हम देखेंगे कि मॉइस्चर के कारण मोटर ओवरहीट क्यों होती है, कंप्रेसर मोटर ओवरहीट क्यों होती है। जैसे मैंने बताया कि मॉइस्चर के कारण हाइड्रोक्लोरिक या हाइड्रोफ्लोरिक एसिड बनता है, और वो एसिड जो है जब ऑयल के साथ के कांटेक्ट में आता है तो ऑयल अपनी लुब्रिकेशन प्रॉपर्टी खो देता है, जिसके कारण इनमें घर्षण होता है। साथ ही में जो एसिड है ये पिटिंग एक्शन करता है बेरिंग्स के ऊपर, शाफ्ट के ऊपर, पिस्टन के ऊपर। अब ये सब जो रीज़न है जिसके वजह से शाफ्ट जो है वो स्मूथली नहीं घूमता, तो उसमें घर्षण होता है। जब ये शाफ्ट स्मूथली नहीं घूमता तो इनडायरेक्टली जो लोड है शाफ्ट का जो भी वो पूरा मोटर के ऊपर आ जाता है, और जो भी करंट मोटर लेती थी उससे वो अब ज़्यादा करंट लेगी। अब हर एक मोटर की जो वाइंडिंग होती है एक स्पेसिफिक करंट के लिए डिज़ाइन होती है। फॉर एग्जांपल समझो कोई एयर कंडीशनर है जिसकी मोटर की वाइंडिंग 10 एम्पियर्स के लिए डिज़ाइन की गई है, लेकिन जब इस टाइप के प्रॉब्लम्स आते हैं तो वो जो मोटर है वो 10 एम्प्स नहीं लेगी, तो 10 एम्प से उसका करंट कंजम्पशन बढ़ेगा। हम लोग फॉर एग्जांपल लेंगे कि वो 15 एम्प्स करंट कंज्यूम कर रही है। ओके, अब जब
करंट जो है वो ज़्यादा वाइंडिंग में से फ्लो होगा तो क्या होगा, वाइंडिंग ओवरहीट हो जाएगी, गर्म हो जाएगी। क्योंकि नॉर्मली जो वाइंडिंग डिज़ाइन की गई है वो 10 एम्प्स के लिए की गई है, लेकिन यहाँ पे फ्रिक्शन बढ़ने की वजह से लोड बढ़ गया मोटर के ऊपर, और जब लोड बढ़ता है तो मोटर ज़्यादा करंट लेती है। ज़्यादा करंट छोटे वायर के अंदर से जाने के कारण क्या हो जाता है, वायर गर्म हो जाती है। और इस तरीके से अगर कंप्रेसर में या सिस्टम में मॉइस्चर है तो मॉइस्चर के कारण कंप्रेसर मोटर जो है वो ओवरहीट हो सकती है। तो जो मोटर वाइंडिंग होती है वो कुछ इस तरीके से होती है, जो वाइंडिंग की जो तारें होती है वो कुछ ऐसे आपस में सटी होती है, चिपकी होती है, और इस तरीके से वाइंडिंग होती है। और क्या होता है, जैसे मैंने अभी बताया कि फ्रिक्शन के वजह से, घर्षण के वजह से मोटर जो है उसकी जो वाइंडिंग है वो ओवरहीट हो जाती है। अब बेसिकली अगर आप इस वायर्स को ध्यान से देखोगे तो ये इंसुलेटेड वायर होती है। ये जो रेड कलर का पोर्शन दिख रहा है वो एक्चुअली कॉपर की वायर है, और जो ब्लू कलर का पोर्शन है उस कॉपर के वायर के ऊपर एक इंसुलेटिंग मटेरियल लगा होता है। जब मोटर वाइंडिंग गर्म हो जाती है, ज़्यादा समय के लिए ये सब चलते रहता है, तो ऊपर का जो ये ब्लू कलर का इंसुलेशन है, ये इंसुलेशन निकल जाता है। क्यों निकल जाता है? गर्मी की वजह से, क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है ना, तो यहाँ पे गर्मी की वजह से इंसुलेशन निकल जाता है। और जैसे मैंने यहाँ पे डायग्राम में बताया, वायर काफ़ी चिपकी होती है, तो जब वायर चिपकी होती है और इंसुलेशन निकल जाता है तो ये दोनों तारें आपस में चिपक जाती है, और चिपकने की वजह से क्या हो सकता है, वहाँ पे शॉर्ट सर्किट होके मोटर जल सकती है। मतलब अगर सिस्टम में मॉइस्चर है तो मॉइस्चर की वजह से क्या होगा, मॉइस्चर की वजह से ये जो वाइंडिंग है गर्म हो जाएगी, वाइंडिंग के गर्म होने से उसके ऊपर का इंसुलेशन निकल जाएगा, और इंसुलेशन निकलने के बाद में तारे आपस में चिपक के वाइंडिंग जो है शॉर्ट सर्किट हो सकती है। दूसरा मैंने जो आपको बताया था कि ये जो रेफ्रिजरेंट है उसके साथ में जब मॉइस्चर मिलता है तो एसिड बनता है, हाइड्रोक्लोरिक या हाइड्रोफ्लोरिक। तो ये एसिड भी क्या करते हैं, डायरेक्टली ये जो इंसुलेटिंग मटेरियल है इसके ऊपर अटैक करते हैं, और जिसकी वजह से ये इंसुलेटिंग मटेरियल जो वाइंडिंग का वो निकल जाता है। जैसे वो मेटल को अगर सड़ा सकते हैं तो इंसुलेटिंग मटेरियल को भी सड़ा सकते हैं, और इंसुलेशन जो है इसका निकल जाता है। और जब इंसुलेशन निकल जाता है तो तारें तो ऐसी चिपकी होती है, तो आपस में जब ये तारें चिपक जाती है तो उसमें क्या हो जाता है, शॉर्ट सर्किट, और उस शॉर्ट सर्किट की वजह से मोटर जल जाती है। अभी हमने देखा जो मॉइस्चर होता है उस मॉइस्चर का सिस्टम के ऊपर क्या क्या असर होता है। अब इसे बचने के लिए क्या करना चाहिए, तो बचने के लिए क्या करना चाहिए, अगर जब भी हम सिस्टम ब्रेकडाउन होती है ना और हमें प्रेशर टेस्टिंग करनी होती है, तो कई बार हम एयर यूज़ करते हैं। तो एयर में मॉइस्चर होता है, वो मॉइस्चर शायद सिस्टम में रह जाता है। तो बेस्ट प्रैक्टिस क्या होती है, कभी भी आपको एयर यूज़ नहीं करनी है प्रेशर टेस्टिंग के लिए, आप ऑलवेज ड्राई नाइट्रोजन यूज़ करो। इसके लिए रेकमेंड किया जाता है, जो भी मैन्युफैक्चरर होता है वो आपको रेकमेंड करता है कि सिस्टम को अगर आपको प्रेशर टेस्टिंग करना है तो ऑलवेज क्या यूज़ करो, ड्राई नाइट्रोजन यूज़ करना है। सेकेंड थिंग होता है, टेक्नीशियन गलती करते हैं कि जो वैक्यूम करने की बारी आती है तो वैक्यूम करने के लिए आइदर वो छोटा कंप्रेसर होता है उनके पास में, रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर, उससे वैक्यूम करते हैं, या फिर रोटरी कंप्रेसर यूज़ करते हैं और उससे वैक्यूम करते हैं, तो उससे वैक्यूम नहीं होता। कंप्रेसर वैक्यूम करने के लिए नहीं बनाया गया है, वो डिज़ाइन होता है सिर्फ प्रेशर बिल्डअप करने के लिए। वैक्यूम करने के लिए सिर्फ और सिर्फ आपको 2 स्टेज रोटरी वैक्यूम पंप ही यूज़ करना है। तो अगर आप 2 स्टेज का रोटरी वैक्यूम पंप यूज़ करते हो तो उसी से आपको प्रॉपर वैक्यूमिंग मिल सकती है। फिर जो मैन्युफैक्चरर की रिकमेंडेशन होती है, जितना भी वो कहते हैं उस हिसाब से आपको वैक्यूमिंग करनी है। फॉर एग्जांपल कुछ मैन्युफैक्चरर बोलते हैं 500 माइक्रॉन्स तक वैक्यूम करना है, 1000 माइक्रॉन्स तक वैक्यूम करना है। जो भी मशीन की रिक्वायरमेंट है उस रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको मशीन को वैक्यूम करना होता है। लेकिन वैक्यूम करने के लिए सिर्फ और सिर्फ आपको 2 स्टेज रोटरी वैक्यूम पंप को ही यूज़ करना है। तीसरी चीज़ होती है, जैसे भी वैक्यूम पंप का मैन्युफैक्चरर आपको कहता है ऑयल रिप्लेसमेंट करने के लिए, वैसे आपको ऑयल को उस ड्यूरेशन के बाद में रिप्लेस करना है। या फिर आपके वैक्यूम पंप अगर आपने 100 घंटा यूज़ किया तो 100 घंटे के बाद में उसका जो ऑयल होता है वैक्यूम पंप का उसको बदली करना ज़रूरी है। अगर आप ऑयल को बदली नहीं करते फिर भी आपका जो मॉइस्चर है सिस्टम का बाहर निकल के नहीं आएगा। तो सिस्टम के मॉइस्चर को अगर आपको प्रॉपरली निकालना है वैक्यूम के ज़रिए, तो वैक्यूम पंप का ऑयल भी जो है उसको भी रिप्लेस करना ज़रूरी होता है। अभी हमने देखा कि मॉइस्चर जो होता है वो मॉइस्चर सिस्टम में न जाए इसके लिए क्या करना है, लेकिन फिर भी अगर सिस्टम में मॉइस्चर होगा तो उसको आइडेंटिफाई कैसे करते हैं। तो जब भी सिस्टम में मॉइस्चर आ जाता है तो आपको क्या करना है, आपको अगर चेक करना है तो आप कंडेंसर को छू के देखो, कंडेंसर की जो लिक्विड लाइन होती है वो, और ड्रायर को छू के देखो। अगर सिस्टम में मॉइस्चर होगा तो एज कम्पेयर टू द लिक्विड लाइन एक ड्रायर थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा। तो अगर ड्रायर ठंडा हो गया सिस्टम का तो पक्का समझो कि सिस्टम में मॉइस्चर है। तो इस तरीके से सिस्टम में मॉइस्चर है कि नहीं इसको हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो छोटे सिस्टम में तो आपको ड्रायर को छू के ही पता चलेगा कि सिस्टम में मॉइस्चर है कि नहीं। जो बड़े रेफ्रिजरेशन या एयर कंडीशनिंग सिस्टम्स होती है उसमें मॉइस्चर को आइडेंटिफाई करने के लिए
मॉइस्चर इंडिकेटर लगाए जाते हैं। ये जो मॉइस्चर इंडिकेटर है ये ड्रायर और थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वॉल जो है इसके बीच में लगवाए जाते हैं। तो अब ये मॉइस्चर इंडिकेटर क्या होता है, इस मॉइस्चर इंडिकेटर एक साइड ग्लास मतलब एक कांच होती है उसमें, और उसके साइड में अगर आप देखोगे तो अलग अलग कलर यहाँ पे होते हैं। अभी मेरे पास जो कलर अवेलेबल थे यहाँ पे यूज़ किए, एक्चुअल में आप देखोगे तो थोड़ा सा डिफरेंट होगा यहाँ पे। तो मैं कभी कलर की बात नहीं करूँगा, वहाँ पे लिखा क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। वहाँ पे ड्राई करके लिखा होगा कुछ पोर्शन में, कहीं पे कॉशन लिखा होगा और कहीं पे वेट करके लिखा होगा। और ये जो साइड ग्लास जैसा होता है वो मॉइस्चर इंडिकेटर साइड ग्लास ही होती है जिसमें मॉइस्चर भी इंडिकेट होता है। उसके बीच में अगर आप देखोगे तो एक केमिकल यूज होता है, एक पर्टिकुलर केमिकल होता है जो मॉइस्चर के प्रेजेंस में, मॉइस्चर के होने पे वो अपना कलर चेंज कर देगा। नॉर्मल जो है जो अगर ड्राई होता है रेफ्रिजरेंट में, अगर मॉइस्चर नहीं होता है तो ये जो है वो शायद ग्रीन कलर में वो बताएगा। और जब भी रेफ्रिजरेंट में मॉइस्चर आ जाता है तो ये जो है रेफ्रिजरेंट वेट हो जाता है तो उसका कलर पीला हो जाता है। अब ये स्टैंडर्ड नहीं है, ऐसा ही होगा ऐसा मैं नहीं कह सकता हूँ। हर एक जो इंडिकेटर बनाने वाले जो मैन्युफैक्चरर है वो डिफरेंट डिफरेंट केमिकल को यहाँ पे यूज़ करते हैं, और जब वो केमिकल डिफरेंट यूज़ करते हैं तो उसका कलर भी अलग अलग हो सकता है, किसी में येलो हो जाता है, किसी में पर्पल कलर हो जाता है। तो डिपेंड करता है क्या केमिकल इस मॉइस्चर इंडिकेटर में इस्तेमाल किए गए हैं। तो बेसिकली मुझे क्या पता है कि मॉइस्चर इंडिकेटर जो है मॉइस्चर को इंडिकेट करते हैं। नॉर्मली कहीं जगह पर ये वाइट कलर में होता है इनिशियली, जब सिस्टम चलती है तो इसमें कोई कलर नहीं होता, और जैसे ही मॉइस्चर आ जाता है, पानी आ जाता है सिस्टम में, तो ये केमिकल पानी को सोख लेता है जिससे कि केमिकल का कलर पीला हो जाता है या पर्पल हो सकता है, और जिससे हमें पता चलता है कि अब ये जो सिस्टम है इसमें मॉइस्चर आ गया है तो इस मॉइस्चर को अभी निकालना है। तो बड़े सिस्टम में मॉइस्चर इंडिकेटर के कारण हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं कि सिस्टम में मॉइस्चर है कि नहीं। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, और ऐसे और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय।